क्या तुमने कभी सोचा कि जब भी हमें छींक आती है तो हमारी आंखें अपने आप बंद क्यों हो जाती है? क्या यह सिर्फ एक आदत है या इसके पीछे कोई हिडन रीजन छुपा है? डेली हिडन फैक्ट्स ऑफ द डे 10। असल में जब हमारी नाक में डस्ट, परफ्यूम या कोई इरिटेटिंग पार्टिकल घुस जाता है तो हमारा दिमाग तुरंत अलार्म बजा देता है और फिर शरीर उस पार्टिकल को बाहर फेंकने के लिए पावरफुल स्नीज भेजता है। लेकिन मजेदार बात यह है कि छींक इतनी तेज होती है कि उसके साथ तो चेहरे के सारे मसल्स एक साथ रिएक्ट करते हैं। इसी रिएक्शन की वजह से हमारी आंखें भी अपने आप बंद हो जाती है। यानी तुम्हारा शरीर एक तरह से खुद को प्रोटेक्ट कर रहा होता है। और ये नहीं है कि अगर आंखें खुली भी रह जाए तो छींक से आंखें बाहर निकल आएगी। ये सिर्फ एक इंटरनेट का फेमस मिथ है। अब ऑनेस्टली कमेंट करके बताओ, क्या तुमने कभी छींकते समय अपनी आंखें खुली रखी?